जय हिंद साथियों। ये मेरा अफ्रीकन बोर का 3.5 महीने का बच्चा है। इसे हमने ब्रीडर के लिए लाया है अभी और तैयार कर रहे हैं। जैसे ही ये 9 महीने बाद ब्रीडर के लिए तैयार हो जाएगा, उसके बाद हमारे पास एक गुजरी का ब्रीडर है, उसको रिप्लेस करेंगे और इसी को ब्रीडर के लिए रखेंगे हम। चलिए आपको दिखाते हैं गुजरी का ब्रीडर। प्रेजेंट टाइम में जो मेरे पास ब्रीडर है वो ये है गुजरी का। ये भी अच्छा ब्रीडर है। जिस किसी साथी को चाहिए होगा तो 8-9 महीने बाद हमसे संपर्क करें या अभी संपर्क कर सकते हैं। और क्योंकि इसे मैं रिप्लेस करूंगा जब मेरा ये बोर वाला ब्रीडर तैयार हो जाएगा, तो जिस किसी साथी को चाहिए तो बताएंगे प्लीज़।